आज मैं आपको 5 मरला जो नक्शा है उसका विजिट कराता हूँ। ये आप देख सकते हैं 25-45 इसका साइज है। ये आप देखें, आपको कार पोर्च नजर आ जाता है फौरन जो ही आप एंटर होते हैं। ये कार पोर्च है, नीचे उसके सेप्टिक टैंक है। ये अभी बन रही है फाउंडेशन में। आपको 18 इंच का रद्दा मिल जाता है, ये देखें। और जो ही आप इस कार पोर्च से एंटर होते हैं तो आप देखें तो आपको ये ड्राइंग रूम मिल जाता है। ये ड्राइंग रूम है, ये टीवी लाउंज, ये देखें जी, ये टीवी लाउंज है सारा, ठीक है। और ये आपका बेडरूम आ गया। ये फाउंडेशन है, 22 इंच से शुरू हुई है। और ये देखिए वो किचन है ये वाला, और पीछे वो ओपन एरिया ये आपको स्क्रीन पे जो नज़र आ रहा है। और ये है इसका अटैच वाशरूम। तो अगर आपने इस तरह का कोई नक्शा लेना है हमसे तो हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं आप, आपको नक्शा दे देंगे हम।